अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। आज ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि मम्मी एक हफ्ते के बाद आईसीयू वेंटिलेटर से निकल के अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल अच्छी सेहत के साथ घर पर आ गई हैं। और मैं आप सभी लोगों का शुक्र अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने बहुत ज़्यादा दिल से दुआएं करी हैं। बेशक दवाओं से ज़्यादा दुआओं का असर होता है, उसी का नतीजा है कि मम्मी बहुत अच्छी हालत में वापस आ चुकी हैं। मम्मी कुछ कहना चाहेंगे? पास क्यों? जी, आप लोगों की दुआएं बहुत साथ हैं और अल्लाह का शुक्र है, दवा से ज़्यादा दुआएं असर करती हैं। आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत नवाजिश। ऐसी दुआ करते रहिए। अच्छा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लगा। तो ऐसी दुआ करते रहिए। और ये जितनी आपने दुआएं करी हैं सभी माँओं के लिए हैं, सभी पापाओं के लिए हैं। तो माँ बाप का हाथ हम सब पे हमेशा बना है।